बच्चों, वेलकम टू नीति किड्स स्टडी। तो बच्चों, आज हम सीखेंगे पोयम, वो भी टू लिटिल डिकी बर्ड्स। तो फिर बच्चों, उससे पहले जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। तो फिर सीखना शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हम लोग कलर्स नेम जान लेते हैं। रेड कलर, ब्लू कलर, ब्लैक कलर, पिंक कलर। तो फिर बच्चों, अब सीखना शुरू करते हैं। टू लिटिल डिकी बर्ड्स सिटिंग ऑन अ वॉल, वन नेम्ड पीटर, द अदर नेम्ड पॉल। फ्लाई अवे पीटर, फ्लाई अवे पॉल, कम बैक पीटर, कम बैक पॉल। Two little dicky birds sitting on a wall, one named Peter, the other named Paul. Fly away, Peter, fly away, Paul. Come back, Peter, come back, Paul. तो फिर बच्चा, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो फिर इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।